स्वागत है नए वीडियो में और नए टॉपिक के साथ। तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि समर्सिबल मोटर का पैनल बोर्ड कैसे बनाते हैं, स्टार्टर की वायरिंग कैसे करते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे सामने, आपके सामने दिख रहा होगा एक पैनल बोर्ड हमारा रखा है मोटर का, समर्सिबल मोटर का। तो इसमें देख सकते हैं क्या क्या लगा है। तो इसमें इसके बाद हम इस डायग्राम में हम इसकी वायरिंग समझेंगे, जैसे देख रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें देख सकते हैं क्या लगा है, वोल्ट मीटर लगा है, एम्पेयर मीटर, एमसीबी और 2 इंडिकेटर लगे हुए हैं। तो हमने इसमें इंडिकेटर सिर्फ एक ही लगाया है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये। और इसमें क्या है, स्टार्ट और स्टॉप, इसको बोलते हैं एनसी पुश बटन, इसको बोलते हैं एनओ पुश बटन। एक ही पहचान होती है, ग्रीन कलर का होता है, और इसका पहचान होती है ये रेड कलर का होता है। एनओ का मतलब क्या होता है, नॉर्मली ओपन, और एनसी मतलब होता है नॉर्मली क्लोज। तो चलिए इसको अंदर से हम दिखाते हैं, आपकी थोड़ा देख सकते हैं आप। देख सकते हैं इसमें कॉन्टेक्टर लगा है 2 पोल का, और कैपेसिटर लगे हैं। तो कैपेसिटर क्या है, दोनों ये रनिंग के हैं। कई में एक कैपेसिटर लगा होता है, हमने एक कैपेसिटर लगाया है। और ये हमारा स्टार्टिंग का कैपेसिटर है, ये हमारा जंक्शन है जिसमें मेन वायर सब आता है। और ये जो 3 वायर दिख रहे हैं, ये 3 जंक्शन ये समर्सिबल में जाते हैं। समर्सिबल मोटर जैसे देख सकते हैं आप, ये 3 वायर समर्सिबल में चले जाते हैं, यहाँ से 3 आउटपुट के लिए। अब इसकी वायरिंग समझेंगे अच्छे तरीके से इस डायग्राम में, जैसा कि आप देख रहे हैं। इस डायग्राम में हम अच्छे से समझेंगे पूरे तरीके। तो हमने यहाँ क्या लिया है, एक एमसीबी ले रखा है हमने, एक एनओ पुश बटन, एक एनसी पुश बटन, और वोल्ट मीटर, एम्पियर मीटर, और कैपेसिटर एक स्टार्टिंग का है, एक रनिंग का है। ये हमारे कॉन्टेक्टर है, 3 पोल कॉन्टेक्टर। कॉन्टेक्टर कैसे स्क्रीन में दिख रहा है आपको, किस तरह का दिखता है। ऊपर ये जो एनओ एनसी पॉइंट होते हैं ऊपर की तरफ होते हैं, और जो हमारे एक पॉइंट और रखे देख सकते हैं, बेल रखा हुआ है, वो L1 L2 L3 होते हैं। A1 A2 कॉइल पॉइंट होते हैं, या न्यूट्रल के लिए समझ सकते हैं इसको। तो ये हमारा ये समर्सिबल है, समर्सिबल में 3 वायर निकलते हैं, देख सकते हैं आप। एक स्टार्टिंग का होता है, एक रनिंग का होता है, एक कॉमन का होता है। इसको चेक कैसे करते हैं, इसके 2 तरीके से चेक करते हैं। एक तरीका होता है सीरीज बल्ब से, एक होता है मल्टीमीटर से। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसकी वायरिंग। तो आप देख सकते हैं हमारा डायग्राम बन चुका है, मतलब हमने सारे उपकरण बना चुके हैं। ये हमारे पास NONC बटन है, ये इंडिकेटर है। वोल्ट मीटर से हम वोल्टेज नापते हैं, पेयर मीटर से या मीटर से करंट नापते हैं, आपको पता ही है। हमारा सिंगल पोल MCB लगा होता है। ये हमारे जंक्शन लगे होते हैं। ये हमारा कॉन्टेक्टर है, जैसे कि आपको इसमें दिख रहा होगा। कैपेसिटर, ये स्टार्टिंग कैपेसिटर है, ये रनिंग का कैपेसिटर है। तो NO का मतलब जैसे मैंने पहले बताया था, नॉर्मली ओपन होता है, और NC मतलब नॉर्मली क्लोज होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वायरिंग। सबसे पहले हम फेज का वायर लेंगे। फेज रेड कलर का होगा, तो हम एल से डिनोट करेंगे इसको। तो चलिए हम स्टार्ट करें, देख सकते हैं आप। इस वायर टर्मिनल में हमने कनेक्ट करते हैं। ये कोई भी टर्मिनल आपस में जुड़े नहीं होते, ये और ये आपस में जुड़े होते हैं, ना कि ये हुई है, आमने सामने के आपस में जुड़े होते हैं। और साइड वाले आपस में नहीं जुड़े होते, जैसे ये इससे नहीं जुड़ा होगा। हमने न्यूट्रल की वायरिंग, हमने फेज के वायर में ले लिया है। तो इसको हम लेके जाएंगे, इसको हम वहाँ इस टर्मिनल से उठाएंगे वायर को, इसको हम लेके जाएंगे, देख सकते हैं आप, MCB के निचले वाले टर्मिनल में। हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया है। अब MCB के ऊपर वाले टर्मिनल में वायर को लेके जाएंगे, देख सकते हैं आप। अब पहले हम एम्पियर मीटर में कनेक्ट करेंगे, ना कि वोल्ट मीटर में। एम्पियर मीटर में डायरेक्ट फेज ही जाता है, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसके एक टर्मिनल में हमने कनेक्ट कर दिया, और उसके दूसरे एम्पियर मीटर के दूसरे टर्मिनल से हम वायर लेके जाएंगे, आप देख रहे हैं। इसको ले जाएंगे कॉन्टेक्टर के L2 पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे, जो हमारा लाइन का दूसरा पॉइंट है, हम कनेक्ट कर देंगे। जो ऊपर रहेंगे NO NC और A1 रहेंगे, जो नीचे वाला पॉइंट है L1 L2 L3 इस तरीके के रहते हैं। तो हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया है। अब इसके आगे की वायरिंग हम देखते हैं। जो हमने यहाँ L2 में फेज का वायर दिया था, अभी इसको हम लेके जाएंगे, इस वाले पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। ये रनिंग का वायर है हमारा, जो रेड कलर का है। तो रनिंग का वायर हमने इस वायर पर कनेक्ट कर दिया है। अब इसके बाद हम वायरिंग करते हैं, देखते हैं आगे से।
अब हमारा जो फेज का वायर है एम्पियर मीटर से हम इसे यहीं से वायर लेंगे और इसके आउटपुट से, तो हम यहाँ लेके जाएंगे। हमने दूसरे कलर का वायर यूज किया है, मतलब मार्कर, आपको समझाने के लिए। तो हम इसको लेकर जाएंगे, जो हमारा एनओ है, एनओ को एक बार टर्मिनल में कनेक्ट कर देंगे, नीचे वाले टर्मिनल में। इसमें 2 टर्मिनल होते हैं, 2 टर्मिनल है, इसे हम देख सकते हैं आप। एक यहाँ लिए हमने, टोटल 4 टर्मिनल में देख सकते हैं। इसकी वायरिंग कैसे करते हैं हम दिखाते हैं। अब हम इसको इसके आउटपुट से जो ऊपर वाला टर्मिनल, इसको वायर लेके जाएंगे, ये आप देख रहे हैं। स्टार्टिंग कैपेसिटर के एक पॉइंट हम कनेक्ट कर देंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। हमने कनेक्ट कर दिया। इसके दूसरे आउटपुट से हम लेके जाएंगे वायर, कैपेसिटर के दूसरे आउटपुट से लेके जाएंगे। ये हमने कनेक्ट कर दिया है इस वाले पॉइंट में। यह स्टार्टिंग का हमारा वायर है। स्टार्टिंग का वायर हमें मोटर को स्टार्ट करने की ज़रूरत होती है, इसके बाद हमें इसकी आवश्यकता नहीं होती है। और जो रनिंग कैपेसिटर होता है वो हमारा मोटर को रन करता रहता है, मतलब मोटर को रनिंग के लिए, मतलब चलता रहे इसके लिए लगाया जाता है। इसका यूज़ केवल मोटर को स्टार्ट करने में किया जाता है। अब हम न्यूट्रल की वायरिंग करेंगे। न्यूट्रल के लिए हमने ब्लैक मार्कर का यूज़ किया, मतलब ब्लैक वायर यूज़ किया हमने। इसके दूसरे वायर टर्मिनल में कनेक्ट कर देंगे। यह मेन सप्लाई से हमारा वायर आ रहा है। इसके बाद यहाँ से तीनों पॉइंट जो हैं वो हमारे समर्शियल में देख सकते हैं, अब यहाँ जाएगा समर्शियल पंप में। तो हमने ये हमारा स्टार्टिंग का वायर हो गया है, और ये हमारा रनिंग का। अब हमें न्यूट्रल की भी आवश्यकता होगी, मतलब कॉमन की। तो हमने यहीं से वायर लिया है, देख सकते हैं। तो इसको हम लेके जाएंगे कॉन्टेक्टर के A1 पॉइंट में, ये नहीं L3 के पॉइंट में, या A1 पॉइंट में आप समझ सकते हैं। हमने यहाँ से ले गए वायर को, हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया। और हमें न्यूट्रल की या न्यूट्रल या कॉमन की आवश्यकता है, समर्शियल पंप में हमें आवश्यकता होती है। तो हम यहाँ से लेके जाएंगे वायर को नीचे वाले टर्मिनल से, तो हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे इस वाले पॉइंट में। तो हमारा तीनों स्टार्टिंग, रनिंग और कॉमन का वायर हमारा कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हैं। ये स्टार्टिंग का हो गया, रनिंग का, ये कॉमन का। अब हम जो हमारा बच गया है वायरिंग, इसी करते हैं। अब वोल्टमीटर में हमें न्यूट्रल और फेज दोनों की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले हम फेज देंगे, फेज का वायर कनेक्ट करेंगे। MCB से यही वायर हम लेंगे, देख सकते हैं। यहीं से एक पॉइंट को लेंगे हम, तो ये हमने यहाँ से कनेक्ट कर दिया है फेज के एक पॉइंट में, मतलब वोल्टमीटर के एक पॉइंट में। अब वोल्टमीटर में न्यूट्रल फेज दोनों की आवश्यकता होती है, जैसे हमें पता ही है। तो हम न्यूट्रल का वायर लेकर जाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। न्यूट्रल के वायर हम यहीं से एक पॉइंट से उठा के ले जाएंगे, यहीं से। हमने वोल्टमीटर के दूसरे पॉइंट में कनेक्ट कर दिया है, जैसे कि आप देख रहे हैं। अब जो हमारे इंडिकेटर लग गया है, इंडिकेटर जैसे हम चालू करते हैं या बंद करते हैं तो इंडिकेटर स्टार्ट हो जाता है। जैसे हम चालू करेंगे तो इंडिकेटर जलने लगता है। तो इंडिकेटर में भी, इंडिकेटर एक तरह का बल्ब होता है, इसमें भी न्यूट्रल फेज की आवश्यकता होती है। तो हम वहीं से वायर को लेंगे, इस वायर पॉइंट से। ये न्यूट्रल जो वायर है, तो हम एक पॉइंट में हम कनेक्ट कर देंगे, जैसा कि आप देखें। हम निचले वाले पॉइंट में कनेक्ट कर दिया हमने। और इसमें फेज की भी आवश्यकता होती है। तो फेज का वायर हम इस वाले पॉइंट लेंगे, A1 पॉइंट जो हमारा कॉमन का है, तो हम यहीं से लेके जाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। हम यहाँ से वायर यहाँ से कनेक्ट करेंगे, ऐसे इस तरीके से लेके जाएंगे। इस A1 पॉइंट से हमने कनेक्ट कर दिया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और न्यूट्रल हमने A2 में भी दिया है, सॉरी पहले नहीं बताया हमने। न्यूट्रल हमने A2 में दिया है। A2 के बाद हमने जो हमारा नीचे वाला टर्मिनल था उससे हमने कनेक्ट कर दिया है। तो न्यूट्रल की वाली लगभग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमारा जो बच गया NC पुश बटन, मतलब बंद करने के लिए। इसको कनेक्शन कैसे करते हैं हम देख सकते हैं, आप दिखा सकते हैं आपको। अब जो NO पुश बटन, इसके 4 टर्मिनल हमने पहले ही बताया था, तो हम यहाँ से कनेक्ट करेंगे। इसमें भी हो सकता है NO पुश बटन 4 टर्मिनल है, NC पुश बटन 4 टर्मिनल। तो हम कनेक्ट करेंगे, तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये यहाँ भी फेज का वायर कनेक्ट करेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं। यहाँ इस पॉइंट तक लेके जाएंगे। जो हमारा ये टर्मिनल है, यहाँ से कनेक्ट कर देंगे। जो हमारा इंडिकेटर है, इंडिकेटर के पॉइंट में। तो इससे हम स्टार्ट करेंगे, मतलब NO पुश बटन से मोटर को स्टार्ट करेंगे तो हमारा इंडिकेटर जलने लगेगा। अब हमारा NC पुश बटन में बच गया। ये नॉर्मल स्विच की तरह होते हैं, इनमें हमेशा फेस ही दिया जाता है। तो हम फेस की वायरिंग करते हैं, तो देख सकते हैं आप। तो हम एक बार जो फेस का है, यहीं से जो हमारा गया है A पॉइंट से जो फेस गया है, तो हम यहीं से वायर को उठाएंगे, तो यहाँ कनेक्ट कर देंगे इस पॉइंट में। अब जो हमारा नीचे वाला पॉइंट बच गया, इसको कहाँ कनेक्ट करेंगे दिखाते हैं आपको।
इसके लिए हम ग्रीन कलर का मार्कर यूज़ करेंगे। यहाँ पर पॉइंट कहाँ से कनेक्ट करते हैं दिखा सकते हैं आपको। हम यहीं से नीचे वाले पॉइंट से ले गए हैं वायर को, इसको हम लेके जाएंगे यहाँ से। जो हमारा नीचे वाला पॉइंट है लाइन का, हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे इस वायर टर्मिनल में। तो NC पुश बटन है, जैसे हम यहाँ से स्विच को दबाएंगे तो हमारा मोटर को ऑफ हो जाएगा। और हमारा रनिंग कैपेसिटर की वायरिंग बची हुई है। तो हमारा जो रनिंग का वायर है हमने यहाँ से लेके गया ये वाला, एक बार हमको यहाँ से कनेक्ट करना पड़ेगा। ये वाला वायर हम यहाँ से लेके जाएंगे, रनिंग का जो हमारा वायर है इस वाले टर्मिनल में यहाँ कनेक्ट कर देंगे। और जो हमारा एक पॉइंट बच गया है इसको ये जो स्टार्टिंग कैपेसिटर है उसी वायर में हम कनेक्ट कर देंगे। ये इस तरीके से यहाँ ये हमारी लगभग वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। हम क्या करेंगे, अगर यहाँ कनेक्ट नहीं करेंगे डायरेक्ट दोनों स्टार्टिंग कैपेसिटर का और रनिंग कैपेसिटर का दोनों वायर एक वायर लेके दो वायर करके आपस में कनेक्ट कर सकते हैं और एक टर्मिनल को छोड़ देंगे। तो कुछ इस तरीके से कनेक्शन हुआ है। अब जो हमारे 3 वायर बच गए हैं स्टार्टिंग रनिंग के, तो इसको हम कनेक्ट करते हैं समर्शियल, जो हमारे समर्शियल मोटर में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और रनिंग के लिए हमने सेंटर वाला टर्मिनल वायर यूज़ किया सेम कलर का। और ब्लैक कलर का न्यूट्रल के लिए हमने वायर यूज़ किया था। हम इसको यहाँ से लेके जाएंगे इस तरीके से यहाँ कनेक्ट कर दिया। अब जो हमारा स्टार्टिंग का बच गया है यहाँ से हम वायर को लेके जाएंगे। ये हमारा स्टार्टिंग कैपेसिटर, ये जो तीनों इनपुट आ रहे हैं कॉन्टेक्टर से ये समर्शियल में जाएंगे। ये जो हमारा मेन न्यूट्रल फेज का वायर है यहाँ इस वाले टर्मिनल में कनेक्ट होंगे दोनों पॉइंटों में। इस तरीके से हमारी लगभग वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। इन सब का वर्क आपको पता है, हमने अच्छे से समझा दिया। कुछ भी डाउट हो तब कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये हमारा सिंगल फेज मोटर का समर्शियल मोटर का वायरिंग है। इसी तरीके से वायरिंग की जाती है। सबसे पहले आप फेज की वायरिंग करेंगे, स्टेप बाय स्टेप कोई भी वायरिंग करेंगे तो आपका ऑलरेडी कंप्लीट हो जाएगा। एक बार हम रनिंग कैपेसिटर और स्टार्टिंग कैपेसिटर की वायरिंग क्या करते हैं पहले से समझा देते हैं दोबारा से। इसका एक जो 2 बार निकले होते हैं हमारे कैपेसिटर में, एक बार इसका लेंगे और एक बार स्टार्टिंग कैपेसिटर का, दोनों बार आपस में लेके कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरीके से कर सकते हैं। हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया जैसे कि आप देख रहे हैं, और रनिंग का एक बार हम लेके गए हैं यहाँ कनेक्ट कर दिया। इस तरीके से हमारी वायरिंग कंप्लीट होती है। इसको आप देख सकते हैं अंदर से दूसरा हमने स्टार्टर दिखाया, इसकी वायरिंग देख सकते हैं आप। इसमें 2 कैपेसिटर लगे हैं और 2 पोल कॉन्टेक्टर लगा हुआ है। इसके वायरिंग देख सकते हैं अच्छे तरीके से आप किस तरीके की वायरिंग की गई है। कॉन्टेक्टर से ही रेड, येलो और ब्लैक कलर का वायर समर्शियल में जाता है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।